संजय जी, संजय जी, आपका मोबाइल का घंटी बहुत देर से बज रहा है। संजय जी, आपको तहे दिल से कोई चाहने वाला फोन कर रहा है। संजय जी, जरा सा भी टाइम निकाल के बात कर लीजिए। संजय जी, हेलो संजय जी, बहुत देर से आपका मोबाइल का घंटी बज रहा है। संजय जी, जरा सा भी टाइम निकाल के बात कर लीजिए। संजय जी, आपको तहे दिल से चाहने वाला कोई फोन कर रहा है। संजय जी, पिक अप द कॉल। संजय जी।